वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एसआर मोटर्स। तो फ्रेंड ये गाड़ी है मारुति ब्रेजा। तो इसके अंदर जो है बहुत ज़्यादा गड़गड़ाहट की आवाज़ आ रही है चलाने पर। तो फ्रेंड जरूर नहीं है हर बार हमारा पूरा सस्पेंशन ही काम में आया हो सकता है कुछ छोटी सी चीज़ है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ, सिर्फ वही आपका गाड़ी के अंदर ख़त्म हुआ हो। तो इस गाड़ी में जो है इसका बैलेंस रॉड का बूस और लिंक रोड जो होती है फ्रेंड वही ख़त्म हुई है। देख सकते हैं ये इसके बूस है मारुति के जिनाइन जो मैं लेकर आके आया हूँ, और ये इसका पुराना वाला बूस है जो कि ख़त्म हो चुका है। और साथ ही में जो है ये इसकी लिंक रोड है पुरानी वाली, आप देख सकते हैं पूरी तरीके से डैमेज हो चुकी है। और इसमें जो है नई लिंक रोड और बैलेंस रोड के बूस्ट हम रिप्लेस करने वाले हैं फ्रेंड। तो यही है जो दो चीज़ से की वजह से जो है इस गाड़ी के अंदर बहुत ज़्यादा नॉइस हो रही थी। तो आप देख सकते हैं हमने रिप्लेस कर दिए इसके बूस्ट और अब लगाने जा रहे हैं हम इसकी लिंक रोड। तो कुछ इस तरीके से जो है इसकी लिंक रोड भी हम लगा लिए हैं फ्रेंड। ओके फ्रेंड, तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।